हेलो दोस्तों, ये देखिए हमारा जापानी का पेड़ और इसमें आप फ्रूटिंग देख सकते हैं। ये है हमारा 3 साल का पेड़। ये देखिए अभी तो इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट ही हो चुकी है, ठीक है। और इसमें आप फ्रूटिंग देख सकते हैं, अंदाज़ा लगाइए इसमें कितनी ज़्यादा है। ये देखिए बहुत नीचे से स्टार्ट हो चुका है, ये देखिए, ये आप देखिए। और ये अभी सिर्फ़ और सिर्फ 3 साल का है, तो इसमें फ्रूटिंग ज़बरदस्त है। तो उम्मीद है जितने इसमें ये फ्रूट है ये लास्ट तक ठीक रहे। ये देखिए।